दोस्तों कहते हैं ना, लड़कियां किसी भी लड़कों से कम नहीं, हर फील्ड में आगे रहती है। जो काम लड़के जल्दी नहीं कर सकते वह लड़कियां वो काम आसानी से कर लेती है। आप इस वीडियो में देख सकते हो कि एक लड़की बड़ी बड़ी सुपर बाइक को एक खिलौना जैसे खेल रही है, और वो भी बिना सेफ्टी के। और सेफ्टी के नाम पर उसके पास ओनली एक हेलमेट है, लेकिन देखने में पता चलता है कि इसने कितनी कड़ी मेहनत की होगी ये मुकाम हासिल करने में।